मैं आदिलाबाद से आई हूँ। नेचरपैथी में कभी भी नहीं गई, लेकिन पता चला नेचरपैथी में गए तो कोई भी बीमारी ठीक हो जाती है। तो मुझे बहुत महीनों से एसिडिटी प्रॉब्लम है। फूड और एरोबिक्स, योगा और मसाज, बॉडी मसाज, ये सबसे थोड़ा रिलीफ हुआ। लेकिन 7 डेज, 10 डेज, 15 डेज ऐसा ज़्यादा रहे तो ज़्यादा रिलीफ होता। लेकिन अभी भी फिर भी मैं कल संडे को जा रही हूँ, लेकिन अभी 80% ठीक है। और यहाँ का फूड बहुत हाइजेनिक है और ग्रीनरी। यहाँ पर जो भी पेशेंट आता है, मैंने बात करी हूँ उससे तो पता चलता कि वो सेटिस्फेक्शन है, रिलीफ है उसको। और जो डॉक्टर्स है वो वेरी गुड, बहुत अच्छे से बात करना, समझा के बोलना। और जो यहाँ का वर्कर्स है, यहाँ के जो स्टाफ है, वो भी एकदम प्यार से बात करते हैं। कभी हंस के जवाब देना, कभी नहीं बोलना। यहाँ पर जो भी वर्कर है एनी टाइम सर्विस देते हैं। जितना भी सुबह से लेकर शाम तक जो भी यहाँ का ट्रीटमेंट है, उसमें पूरी सर्विस एकदम सही रहती है। तो यहाँ का नेचरपैथी बहुत ही पसंद आया, करीमनगर का। शी इज़ वेरी गुड। मुझे तो 80% रिलीफ हुआ है।